आज मैं बनाने वाली हूँ शिमला मिर्च आलू की सब्जी। और ये मैंने मसाला रख लिया, ये मैंने शिमला मिर्च काट लिया और ये टमाटर, इसमें हम शिमला मिर्च डाल देंगे।
मिर्च और टमाटर इसमें भून रहे हैं। अब इसमें हम डालेंगे आलू। इसमें हम आलू डालेंगे। ये मैंने इसमें राइस डाल दिया है। और इसमें जब तक एक बार खौलता नहीं है तब तक इसे हम ऐसे ही चलाते रहेंगे। गाइस वेलकम बैक टू अवर चैनल। और आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज मैं स्वैलो करने वाली हूँ। मैंने ये मटकी ली है, ये भी मटकी ही थी दोनों। इनका ऊपर का गला टूट गया
और गाइस ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो, मेरी सब्सक्राइबर जिनका रिक्वेस्ट था कि ऐसे ही क्ले पॉट का क्रंच कीजिए। तो गाइस अगर आपको मेरा क्रंच अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मैं स्वैलू स्टार्ट करती हूँ। काफ़ी हार्ड है ये तो।
चलो डन। वीडियो फिर भी काफ़ी बड़ी हो गई क्योंकि काफ़ी बड़ा क्लिप आउट थे दोनों, इतने बड़े बड़े थे। गाइस अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। बाय बाय गाइस। तो आज मैं बनाने वाली हूँ शिमला मिर्च आलू की सब्जी। और ये मैंने मसाला रख लिया, ये मैंने शिमला मिर्च काट लिया और ये टमाटर